महकमे मौसमियात ने तेलंगाना में आइंदा 4 दिनों तक मूसलाधार बारिश की पेशनगोई करते अलर्ट जारी किया। हैदराबाद मेट्रोलॉजिकल सेंटर के मुताबिक शुमाली आंध्रा और जनूबी उड़ीसा के साहिलों के करीब खलीज बंगाल के शुमाल मगरबी हिस्से में कम दबाव बनने के बाद रियासत में शदीद बारिश का इम्कान है। इसके साथ ही सतही गर्दिश समंदर की सतह तकरीबन 7.6 किलोमीटर तक बढ़ गई और जनूब मगरिब की तरफ झुक रही है। महकमे मौसमियात ने खास तौर पर तेलंगाना के मुतादिद अजला को शदीद बारिश के हवाले से खबरदार किया। शाहशंबी के रोज महकमे मौसमियात ने आदिलाबाद, निर्मल, निजामाबाद, जगतियाल, राजन्ना, सिलसिला, मेदक और कामारेड्डी अजला में मूसलाधार बारिश का इम्कान जाहिर किया और कई इलाकों में गरज चमक के साथ तेज हवाओं का खदशा भी जाहिर किया है। इन तमाम अजला के लिए येलो वार्निंग जारी की गई, जिसमें मुकामी इंतजामिया को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने को कहा गया। अवाम को मशवरा दिया गया कि वो गैर ज़रूरी तौर पर घरों से बाहर न निकलें और हिफाजती इक़दामात इख्तियार करें।